वर्षा प्रभावित आईपीएल 2025 मैच के बाद जो मुंबई इंडियंस और गुजरात टाइटंस के बीच वानखेड़े स्टेडियम में हुआ, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने हार्दिक पांड्या और आशीष नेहरा दोनों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की है। एमआई के कप्तान हार्दिक पांड्या को उनकी टीम के इस सीजन के दूसरे स्लो ओवर रेट अपराध के लिए RS 24 लाख जुर्माना लगाया गया। वहीं जीटी के हेड कोच आशीष नेहरा को उनके मैच फीस का 25% जुर्माना और एक डिमेरिट पॉइंट मिला, क्योंकि उन्होंने आईपीएल कोड ऑफ कंडक्ट के आर्टिकल 2.20 के तहत एक लेवल 1 अपराध कबूल किया था।